क्या मचा दिया ना. Honestly, he is truly an uprising talent from Pakistan. And honestly, that is how we like to start the show, with a bang. And now, the moment you guys have all been waiting for, we would like to start our up close and personal tour now with Vahaj and Yumna. As you know, these shows, yes, as you know, these shows are not done by just a few individuals. They do take a team effort. And this concept was brought to you by the one and only Kashif Khan of Kashif Khan Events, powered by Sasha Production. And of course, we must highlight and thank Nasser and Hiba Siddiqui of Hiba Entertainment, our national promoters, as well as Z and Tina from Plastic People Production. Agar ye nahi hote to aaj ki shaam nahi hoti. Truly. So please make some noise and show them some Chicago love. So now I have been informed that Vahaj and Yumna are in the building. So wo tabhi aayenge jab aap log unke liye show karenge. Jab aap log unke liye show karenge. And please show them the same amount of love that you just gave Rafi, because they are here traveling specifically for you. Aaj ka hamara event is a very unique and different event. It is an interactive event. Wo aapse baat karne ke liye aaye hain. Please, sawal jawab hoga, behind the scenes hoga, pura discussion hoga. So I would recommend, if you have any questions, if you want to know any scoop, if you really want to be able to have a conversation with Vahaj and Yumna, tonight is your night. So without further ado, let's please cue the AV for Hiba Entertainment, and let's start our night with Vahaj and Yumna. Thank you. Welcome our host for the evening, Mr. Nasser Walker. Nasser bhai. Thank you. Shukriya, shukriya, shukriya. Thank you for all the love. Thank you so much. Honestly, it's a privilege. I have one question to ask you before we start. I noticed that you're going by Nasser Walker instead of Nasser Khan. So can you please let us know about that? Bhai, mere main yahan host karne ke liye aaya tha. Mera bhi up close and personal ho gaya. What is the question? The question was, Ab, I've just heard you're going by Nasser Walker, meaning giving homage to your father, Johnny Walker, ladies and gentlemen. Because जब मैंने शुरू किया था तो मैंने डैडी का नाम नहीं लिया और किसी को नहीं पता था कि मैं किनका बेटा हूँ. And I think now it is high time, don't you think so? And I think now Nasser Walker sounds better than Nasser Khan or Nasser. है कि नहीं? So decision सही था कि नहीं? थैंक यू सो मच. थैंक यू जैगम. आप बहुत बढ़िया कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. इनके लिए जोरदार तालियां. योर ओन शिकागो किड ओवर हियर एंड फैंटास्टिक जॉब एंड सो प्राउड ऑफ यू एंड डूइंग सो वेल. थैंक यू सो मच. और इसके पहले आपने राफे को देखा है, राफे भी ऑन द कीबोर्ड, रब्बी ओवर हियर. इनके लिए कम अप ऑन स्टेज, इनके लिए जोरदार तालियां. और मतलब इतने सारे सेलिब्रिटीज यहाँ पे आज मौजूद हैं. लेट मी टेल यू ऑल अ ब्रीफ हिस्ट्री अबाउट दिस यंग टैलेंटेड बॉय. कि इनके जो फादर हैं उनका गाना आपने डेफिनेटली सुना होगा एक जमाने में. कौन सा था वो गाना? हवा हवा ए हवा. यस. उनका नाम महबूब अशरफ, म्यूजिक डायरेक्टर. उन्होंने कंपोज किया था वो गाना हवा हवा ए हवा. कहाँ खुली जुल्फ बता दे अब उसका पता दे. वाह वाह वाह, ये तो ग्लोबल हिट था. थैंक यू रबी सो मच. सो टैलेंटेड यू आर. थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू. सो इतने सारे लोग देखिए, ये भी लेजेंडरी फादर के बेटे, मैं भी लेजेंडरी फादर का बेटा. और मैं यहाँ पे आके मुझे इतना अच्छा लग रहा है, बिकॉज मैं चोरी चोरी चुपके चुपके आप लोगों को देख रहा था और मैं ये नोटिस कर रहा था कि यहाँ का क्राउड न सिर्फ अच्छा है बट माशाल्लाह कितना खूबसूरत भी है.
Such a beautiful, handsome-looking crowd, all of you. मुझे नहीं पता वहां से नजारा कैसा है, but trust me, यहां से नजारा. एक मिनट, किसी ने कुछ कहा? Yes, कह रही कि बहुत अच्छा है, but यहां से भी बहुत खूबसूरत है. So, but आप लोगों का ज्यादा वक्त ना लेते हुए जिस चीज के लिए हम यहाँ पर मौजूद हुए, अप क्लोज एंड पर्सनल विद वाहज एंड यमुना. एंड जैसे कि जैगम ने बताया कि हम आपसे भी कुछ बातें करेंगे, तो जो तेरे बिन के बहुत सारे फैंस यहाँ पे मौजूद हैं, आई थिंक यहाँ पे ज्यादा मौजूद है, यहाँ पर है कि नहीं? अब मुझे यहीं जाके पूछना पड़ेगा कि वहां आऊं. आई थिंक मुझे सब जगह जाना पड़ेगा, बट मेरे जाने के पहले उन्हें आना पड़ेगा, तो उनके लिए जोरदार तालियां. सो लेट्स बिगिन. वी हैव अ स्मॉल एवी जस्ट फॉर यू ऑल, सो एंजॉय द शो. दे शैल बी कमिंग ऑन वेरी वेरी शॉर्टली एंड वी शैल हैव अ गुड टाइम टुनाइट शिकागो. दुलारी एंड द रिवेंज ड्रामा उल्लू बराए फरोख्त नहीं, विच अर्नड हर द बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस नॉमिनेशन. She gained popularity with a tragic romantic drama Rishte Kuch Adhure Se in 2014. Lekin Yumna ne comedy mein bhi apna haath aazmaya aur apni ek alag chhaap chhodi in Jugnu and Ye Raha Dil. She gained critical praise and won the Lux Style Award for Best Television Actress Dar Si Jaati Hai Silla in 2017, Inkaar 2019 and Pyar Ke Sadke in 2020. Successful shows, but is also a critically acclaimed actor. His rise to stardom has been skyrocketing and never ending. इन्होंने इतनी जल्दी एक ऐसा मकाम हासिल कर लिया जो बहुत. We have Vahaj over here for you up close and personal, and we are waiting for the lovely, the talented Yumna and my mirror. We are waiting for my mirror. Oi, oi, oi. And there we have. इन्होंने बुलाया और वो आ गई. Put your hands together for mirror. Take their seats so we can get started. We can't get started with everyone standing. We also love you, Chicago. So, chaliye. Everybody's set. Everybody's all seated. So, sabse pehle, welcome you all. Aap dono ka shukriya yahan aane ke liye. Aur hamara jo ye up close and personal hai, jahan main inse sawal karunga, ye kuch jawab denge. But aap sabko bhi mauka milega inse kuch sawal poochne ka. And you shall hear some nice stories, unheard stories. तो मैं सबसे पहले आप दोनों से ये सवाल पूछना चाहूँगा कि आप यहाँ यूएसए आए हैं, इसके पहले आप ह्यूस्टन में थे, ह्यूस्टन के बाद आप डैलस गए, आज आप यहाँ शिकागो में हैं, कल हम न्यू जर्सी में रहेंगे, उसके बाद वॉशिंगटन में. तो यहाँ पर आकर ये जो जर्नी रही आपकी यहाँ पे, इस जर्नी के बारे में कुछ बताइए कि यहाँ पे शिकागो में आके आप लोगों को कैसा लग रहा है? जितना खूबसूरत शिकागो है, उतने ही खूबसूरत यहाँ के लोग हैं, और उतना ही खूबसूरत इन्होंने हमें यहाँ पे वेलकम दिया, तो उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू. लव यू टू. थैंक यू. हमेशा हर जगह की तरह यहाँ पे भी बहुत जबरदस्त लग रहा है. I think receiving love and genuine admiration is such a beautiful feeling. एक belonging लग रही है आप लोगों के साथ, एक connection feel हो रहा है,
और यहाँ आकर जो इमोशनल कनेक्शन डेवलप हुआ है, जो इमोशनल सपोर्ट हमें मिली है, आई थिंक वो सारी ज़िंदगी साथ रहेगी इंशाल्लाह। मैं आप लोगों से ये पूछना चाहता हूँ, आप लोग यहाँ शिकागो आए, डिड यू ऑल, मुझे पता है कि बहुत हेक्टिक स्केड्यूल रहा है हम सबका, तो डिड यू ऑल गेट एन अपॉर्चुनिटी टू गो आउट टू विजिट द सिटी, कुछ देखने का मौका मिला है यहाँ पे शिकागो में? अभी तक तो एक्साइटेड ही थे और एक्साइटमेंट में ही वक्त गुजर गया, अगली दफ़ा आएंगे तो अच्छे तरीके से हर जगह को एक्सप्लोर करेंगे। तो असल में वहाज को ज़्यादा घूमने का शौक नहीं है, तो एज वी आर ट्रैवलिंग टुगेदर तो हमें वहाज को ड्रैग करना पड़ता है हर जगह सा। सो आई थिंक हम रिवर वॉक और बीम और ये सब डाउनटाउन में जो जगहें थी हमें देखने का मौका मिला और वो बहुत ही अच्छा लगा। हमारी सारे टूर की अब तक की थकावट जो है वो उतर गई अच्छे से लोगों की वजह से और अच्छी सी जगह की वजह से। आई थिंक डैलस और ह्यूस्टन का टेम्परेचर वार्म था लेकिन यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा वार्म हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। और अभी इन्होंने कहा कि इन्हें शिकागो देखने का ज़्यादा मौका नहीं मिला, फिर आएंगे तो इंशाल्लाह डेफिनेटली आएंगे, तो आई थिंक आप लोगों को थोड़ा इन्हें घुमाना फिराना चाहिए अगली बार जब आएंगे। कौन कौन राजी है? तो मेरा ख्याल है फिर मैं जाता ही नहीं हूँ। ये सही है। जब आओगे तो बता देना, मैं भी साथ में आ जाऊंगा घूमने के लिए। ओके, चलिए, आप दोनों का जो ये शो है, आप दोनों की जो कैरेक्टर्स हैं और जिस तरीके से आपने इस इन किरदारों को निभाया है, तो बहुत सारे जो लोग यहाँ पे हैं एंड ख़ास करके जो यंग जनरेशन है, दे हैव टेकन नॉट ओनली मीरब एंड मुर्तसिम बट ऑल्सो यमुना एंड वाहज एज देयर रोल मॉडल्स, the characters that you have played और आप लोग की personal life जो है, तो मैं आप लोगों से ये जानना चाहूँगा, आई एम श्योर कि आप लोगों के भी कोई रोल मॉडल्स हैं बट नॉट इन द प्रोफेशनल फील्ड। मैं जानना चाहूँगा कि नॉन सेलिब्रिटी रोल मॉडल्स आप लोगों के कौन हैं? किसी की मुझे इंटेलिजेंस पसंद आती है, किसी का मुझे पेशेंस अच्छा लगता है, तो ओवरऑल अगर मैं देखूँ तो मैं अपनी मॉम को एज ए रोल मॉडल देखती हूँ, बहुत ही बेहतरीन खातून है। सो या फॉर मी अनडाउटेडली माई फादर, जो भी उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ड्यूरिंग हिज लाइफ जितनी भी वैल्यूज़ डेमोन्स्ट्रेट की हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल इंटेग्रिटी, इक्वालिटी, हैंडलिंग चैलेंजेस, डेडिकेशन, आई हैव लर्न्ड अ लॉट फ्रॉम हिम। मुझे अच्छे तरीके से ये अभी अचानक एक वाक्या याद आया कि हम दोनों एक महफिल में जाने वाले थे, तो मैं बहुत रिलक्टेंट था जाने के लिए और मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था। उन्होंने मुझे एक बात समझाई, उन्होंने कहा देखो यार मेरी बात सुनो, कि किसी ऐसी महफिल में जाने से इनकार मत करना जहाँ पर लोग आपके मुंतज़र हों और उनके दिल में आपके लिए ज़रा सी भी इज़्ज़त और मोहब्बत हो, तो उस महफिल में ज़रूर जाना। उन्होंने कितनी खूबसूरत बात की थी, इस बात का अंदाज़ा मुझे यहाँ आकर हुआ। आई एम श्योर ये महफिल भी वैसी ही है। सो मच लव, सो मच एडमिरेशन आप सब लोग यहाँ पे दे रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग एक्टर्स हैं, ग्लोबली आप सबके शोज़ देखे जाते हैं, तो मेरा ये सवाल है कि अगर आप एक्टर नहीं होते तो क्या होते? मैं यही होता जी, मैं यही होता फिर भी। एक सेकंड, ये सवाल पे एक सेकंड, ये बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब है कि अगर आप एक्टर नहीं होते तो आप यही होते? बिल्कुल यही होता। मतलब वहां सामने होता कहीं क्राउड में? तो जी शिकागो में तो अभी भी है, बिल्कुल हो सकता हूं, लेकिन तब आप लोगों का रिएक्शन क्या होता? क्या इन्हें वाहज अली को उतना ही प्यार मिलता? मैं मेक श्योर करता कि इन सब का ध्यान फिर भी वहीं होता। दैट इज गुड। एंड यमुना, आप अगर आप एक्ट्रेस नहीं होती तो? मुझे ऐसा लगता है कि अल्लाह ताला ने मुझे एक्टिंग का जो गिफ्ट दिया है, दिस इज द ओनली थिंग जो मैं इतनी भरपूर तरीके से कर सकती हूँ, तभी मैं इस काबिल हुई हूँ कि मैं इतने लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर लेती हूँ एक्टिंग की वजह से। इस चीज़ पे कॉन्फिडेंस है, तो अगर मैं एक्ट्रेस ना होती तो मैं एक बहुत अच्छी सी हाउसवाइफ होती।
बट रियली बहुत बहुत अच्छा है कि आप दोनों एक्टर्स हैं, बिकॉज ऐसे दो खूबसूरत लोग और ऐसे टैलेंटेड लोग हम सबको मिले हैं. सो वी आर सो हैप्पी दैट आई हैव चोजन दिस प्रोफेशन. थैंक यू. एंड स्पीकिंग अबाउट द प्रोफेशन, तो आप लोगों की एक जर्नी रही है, एक शुरुआत रही है, एंड धीरे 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 यू हैव गेन्ड अ कल्ट स्टेटस, यू नो ग्लोबल फेम मिला है. तो जब स्कूल में थे, कॉलेज में थे, तब तो मस्तियाँ होती थी, जिंदगी अपने आप से चलती थी, लेकिन अब एक अलग लेवल पे आ गए हैं, एक फेम आ गया है. तो ये जो फेम होता है, जो इतने सारे लोगों का प्यार मिलता है, तो वो एक कौन सी चीज़ है आप में जिसे फेम ने बदल दिया है? What is that one thing that fame has changed in you? I think मैं थोड़ा responsible ज़्यादा हो गया हूँ. पहले वैसे तो खैर अभी भी कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता, अभी भी उतना ही lazy हूँ. लेकिन अब थोड़ा काम करने का शौक और आदत बनती जा रही है. और जहाँ तक fame का ताल्लुक है, मुझे शायद उससे तो खास ऐसा सच कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि पहले भी मैं अपने एक डेन में रहता था और आज भी वहीं रहता हूँ. सो आई जस्ट डोंट केयर. लेकिन हाँ, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी फील होती है. एंड आई थिंक कि मैं हमेशा ही बात करता हूँ एक रिस्पॉन्सिबल कैपिटलिज्म की. वो जो सोसाइटी मुझे इतनी मोहब्बत और इतना प्यार सोसाइटी से मुझे मिलता है, उनको रिटर्न करना इम्पॉर्टेंट होता है. उसी के बारे में सोचता रहता हूँ, फ़िक्रमंद रहता हूँ. इसलिए तेरे बिन टू का जो स्क्रिप्ट है, उस पर ज़्यादा मेहनत हो रही है. आपका जो अगला सवाल है, उस सवाल से पहले मैंने जवाब दे दिया. तो ये प्रेशर फील होता है बस. सो मुझे ये पूछना है कि वाहद जो स्कूल में था और जो कॉलेज में था और जो अब है, इज बेसिकली द सेम? एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली. आई थिंक अब मेरे अगर पुराने दोस्तों से आप मिलें या किसी से कभी कोई बात हो, तो मुझमें कोई भी चेंज नहीं आया. ओह वाओ, दैट इज सो नाइस, दैट इज सो नाइस. और यमुना, आप बताइए कि व्हाट इज दैट वन थिंग दैट फेम हैज चेंज्ड इन यू? मुझे ऐसा लगता है कि हर बढ़ते साल के साथ मैं ज़रा मज़ीद हम्बल हो गई हूँ, और अल्लाह ताला की मेहरबानियों पे बहुत शुक्र अदा करती हूँ. और एक चीज़ जो मैं बहुत जिसके बारे में फ़िक्रमंद रहती हूँ, कि मेरे किसी भी लव से, मेरे किसी अल्फाज से किसी का दिल ना दुख जाए, क्योंकि जिनको मैं लुक अप टू करती हूँ, अगर दिल टूट गया. इसे कहते हैं धमाका. यस, प्लीज कंटिन्यू. बस मैं सोचती हूँ कि किसी का दिल ना दुखे मेरे किसी जेस्चर, किसी लव्स या किसी की वजह से. सो आई मेक श्योर के जो लोग प्यार करते हैं, ये जो नहीं भी करते, बस वो मेरी तरफ से किसी को तकलीफ ना पहुंचे. तो या उस पे मैं एक बात कहना चाहूँगा कि आपको देख के दिल दुखता नहीं है, दिल धड़कता है. सीरियसली, थैंक यू. अभी माइक गिरा तो मेरा दिल बहुत धड़कना शुरू हो गया. सोचो माइक का भी दिल धड़क गया और वो गिर गया. यू वर सेइंग समथिंग? ओके. सो आपने एक बात कही थी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की, तो सेलिब्रिटीज़ की एक तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं. तो डू यू बिलीव इन दैट के येस और नो, सेलिब्रिटीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है या होना चाहिए, हाँ या ना? और वॉट आर दोज रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और आप उसे कैसे निभाते हैं? Okay. I'll get some time to think. हमारे पास एक या कोई भी पब्लिक फिगर्स होते हैं, उनके पास ये पावर होती है टू यू नो रेज अवेयरनेस एंड एडवोकेट चेंज. तो आई थिंक हम भी यही कोशिश करते हैं कि किसी भी तरीके से अगर हमारी वजह से किसी की भी लाइफ में किसी किस्म की बेटरमेंट आ सके या कोई पॉजिटिव चेंज सोसाइटी में लेकर आ सकें थ्रू कॉन्टेंट या थ्रू हमारे किसी एक्शन से या किसी बात से, तो वो बिल्कुल कोशिश करते हैं कि वैसा हो. बचपन से मैं काफ़ी अंडर कॉन्फिडेंट बच्ची थी, तो बस मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी ज़िंदगी में ना सिर्फ जिस फील्ड में हूँ उसमें बहुत कुछ अचीव करूँ,
मैं बहुत से बच्चे बच्चियाँ उनके लिए इस हिसाब से रोल मॉडल बनूं कि ड्रीम्स को अचीव करना जो है वो ज़िंदगी में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है. आप हर चीज़, ये अल्लाह ने जो हमें लाइफ दी है ना, ये एक मिरेकल है, तो उसमें हम हर चीज़ अचीव कर सकते हैं अगर चाहें तो. तो बस मेहनत करते रहें, और बस मैं चाहती हूँ कि सब लोग, कहीं पे भी कोई लड़की है या बच्चा है, वो ये सोचे कि आई कैन डू दिस. तो इतना होना चाहिए, इतनी हिम्मत होनी चाहिए. आई थिंक अगर हमारे काम में या किसी भी किस्म के काम में, ज़िंदगी में, अगर हमारी इंटेंशन सही होगी, पॉजिटिव होगी, अंदर से नीयत साफ होगी, तो इसका रिजल्ट हमेशा बड़ा ही ज़बरदस्त आएगा. यस, डेफिनेटली. एंड आई थिंक वो जो कॉन्फिडेंस है, वो जो पॉजिटिविटी है, दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव इन लाइफ. एंड इट्स सो नाइस दैट आप एज सेलिब्रिटीज़ इन चीज़ों को एज अ रोल मॉडल अपने ज़रिए से लोगों तक पहुँचाना चाहते हैं. दैट्स रियली रियली कमेंडेबल. अनदर क्वेश्चन दैट आई हैव, ये थोड़ा सा टेढ़ा सवाल है, मज़ेदार सवाल है, और इसका जवाब मैं सुनने के लिए बेताब हूँ. सवाल ये है कि जब लोग, हम सब, वी ऑल आर फैंस ऑफ समबडी, देर आर सेलिब्रिटीज़, और हम एक इमेज बना देते हैं सेलिब्रिटीज़ की हमारे जहन में कि ये ऐसा होता है या ये ऐसी होगी. सो वॉट आई वॉन्ट टू नो फ्रॉम यू ऑल एज सेलिब्रिटीज़, कि वॉट इज़ दैट वन थिंग दैट पीपल मिसअंडरस्टैंड अबाउट यू ऑल, कि यार ऐसा सोचते हैं बट ऐसा नहीं है, तो वो चीज़ क्या है? ये तो हमारी ऑडियंस बताए हमारे बारे में कैसा सोचते हैं जो ऐसा नहीं है. बताइए. ये आपने, इनमें से कोई भी हमें मिसअंडरस्टैंड नहीं करता. इनमें से कोई भी हमें मिसअंडरस्टैंड नहीं करता. ये देखिए, ये वाज कितनी अच्छी बात कह रहे हैं. प्लीज रिपीट दैट. कोई भी इनमें से हमें मिसअंडरस्टैंड नहीं करता. ये बिल्कुल सही कहा कि कोई भी हमें मिसअंडरस्टैंड नहीं करता. वी लव यू टू. सो आपका नाम सायमा. आपने बिल्कुल सही कहा कि जो एटीट्यूड है वो बिल्कुल नहीं है. सो यस, एंड दे आर रियली स्वीट. आई हैव आल्सो बीन स्पेंडिंग अ लॉट ऑफ टाइम विद देम. बहुत स्वीट है, बहुत हम्बल है, एंड बड़ा मजा आ रहा है आप लोगों के साथ यहाँ पे मुझे स्टेज पे. अनदर थिंग दैट आई वॉन्ट टू आस्क यू इज कि अगर आपके, वॉट वुड यू वॉन्ट? Okay, would you want $1 billion in your bank account? $1 billion, because aaj ki tareekh mein 1 million bhi kam hi ho gaya hai, hai na? Ek zamane mein million hota tha, I think ab wo bhi kam hi ho gaya. Ab billion ki baatein karte hain, karne mein kya problem hai? Kisne roka hai? Are 2 billion mangte hain, usme kya hai? Hai na, 5 billion kar de, kar liya, chaliye. So what would you want? Would you want 1 billion in your account, or would you want 1 million fans? Yes, true. That's true. Actually, both. Jo 1 billion, jo 1 million reh jayenge, main wo wale 1 million pe kharch kar dunga taki wo bhi fans ban jaye. Definitely both. Ye to badi ek ajeeb si baat hai. Nahi, mera sawal ye hai ki agar ek hi cheez hoti to, अगर एक ही चीज होती तो $1 billion या 1 million फैंस, जो प्यार यहां पे मिल रहा है आप लोगों को, ये देखो, ये 1 million लोग तो नहीं है, लेकिन इनका प्यार मल्टीप्लाई करके 1 million तक हो जाएगा, है कि नहीं? ये देखो, दिस इज आई थिंक इवन मोर देन $1 billion, ऑल द लव. डेफिनेटली 1 million जेन्युइन फैंस. डेफिनेटली डेफिनेटली जेन्युइन फैंस. आई एम आउट फॉर दैट. Okay. Unfiltered answer देना है वाज. मैंने तो फैंसी ठीक है, उनसे दुआएं करवा लेंगे कि आ जाएं $1 million. Okay, now I have another very interesting question. कि what is that one thing? थोड़ा सोच इस पे आप लोग. मैं आप लोगों को थोड़ा टाइम दूंगा सोचने के लिए. I will not be in a rush for you to answer. सवाल ये है कि what is that one thing about you that people do not know? एक ऐसी चीज आपके बारे में जो किसी को अभी तक नहीं पता, बताइए. हम सब इंतजार कर रहे हैं. So, अगर बता दूंगा तो सबको पता चल जाएगा, तो आप चाहते हैं बताऊं? नहीं नहीं, अगर आप लोगों को पता है तो फिर ऐसी बात तो है ही नहीं. मैं सिंगल नहीं. अगर एक मिनट,
नहीं नहीं नहीं, एक एक मिनट, जवाब इनकी तरफ से आना है, मैं आप लोगों के पास भी आऊंगा। ये सब मुझे बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, तो मेरे सारे सवाल आप इनसे भी पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों के पास जवाब एक से ही मिलेंगे जी, जवाब सारे एक से ही मिलेंगे। अच्छा, और आप बताइए, व्हाट इज दैट वन थिंग दैट पीपल डू नॉट नो अबाउट यू? आई मीन, मैं जो चीज नहीं जानते वो मैं बिल्कुल भी बताना नहीं चाहूंगी। बाकी सब जानते हैं, ज्यादातर लोग कितने टाइम से हमें जानते हैं, तो या स्मार्ट स्मार्ट स्मार्ट, वेरी इंटेलिजेंट आंसर, कि अगर बता दिया तो वो बात पता चल जाएगी। मैं बता देता हूँ, आई थिंक अभी यमुना ने मेरे साथ ट्रेवल किया तो उन्होंने भी ये चीज नोट की होगी कि आई टॉक टू माई सेल्फ क्वाइट ऑफन, सो आई वर्बलाइज माई थाट्स। मुझे लगता है कि वो करके जरा मेरी जो डिसीजन मेकिंग पावर स्ट्रांग होती है और फोकस बढ़ता है। मैंने पूछा इससे, मैंने कहा बाज आप क्या आप स्पीच तैयार करते हो स्टेज पे जाने से पहले? तो उसने कहा तुमने अब नोटिस किया है, पूरा प्रोजेक्ट भी किया मैंने इसके साथ, तो इसने बोला कि बचपन से अपने आप से बहुत वक्त साथ गुजरा है लेकिन इन्होंने नोटिस अब किया। एंड आई थिंक वो एक अच्छी सी क्वालिटी है टू एटलीस्ट टू हाउ यू सेड टू वर्बलाइज योर थॉट्स एंड टू गेट इट मोर फोकस्ड एंड टू पुट एक्शन टू दोस वर्ड्स। एब्सोल्युटली, आई थिंक दैट्स अ गुड प्रैक्टिस, मैं भी कल से शुरू करूंगा। अभी मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा ब्रेक में। यस, आई विल टेक दोस टिप्स फ्रॉम यू। अब मुझे ये आप लोगों से पूछना है कि आप लोगों के बचपन में जो है, अगर हम रिवाइंड करके, आजकल इतनी सारी टेक्नोलॉजीज आ गई है, AI आ गया है एंड पता नहीं टाइम ट्रैवल सोचा जा रहा है, ये चीज़ें हो रही है, अगर आप टाइम ट्रैवल करके पीछे जा सकते थे, सो इन योर चाइल्डहुड व्हाट इज दैट वन थिंग दैट यू वुड लाइक टू चेंज? व्हाट वुड यू चेंज अबाउट योर चाइल्डहुड? फॉर मी एक्चुअली नथिंग, मैं चाहता हूँ मैं वापस बच्चा बन जाऊँ, कभी बड़ा ना हूँ, और यही मैं अपनी बेटी के लिए चाहता हूँ कि उसकी एज रुक जाए, वो उतनी रह जाए। आई डोंट वॉन्ट हर टू ग्रो। सो स्वीट, हम आपको भी टाइम में पीछे लेके जाएंगे, डोंट वरी, मशीन में सब जाएंगे, आपको भी बच्चा बना देंगे। सब जाएंगे, अब सही है, सब बच्चे बन जाएंगे। आई थिंक मैं तो बहुत डरपोक सा बच्चा होती थी, तो मैं जरा थोड़ा कॉन्फिडेंस मेरे अंदर होना चाहिए था जब मैं बचपन में थी, तो या वो। लेकिन अब माशाल्लाह कॉन्फिडेंस तो बहुत है। आई थिंक यू हैव गेन्ड दैट कॉन्फिडेंस। आई थिंक इट्स देयर लव। इट्स डेफिनेटली देयर लव। एंड नाउ बिकॉज़ ऑफ देयर लव आई विल गो देयर एंड ब्रिंग दैट लव फॉर यू ओवर हियर। तो चलिए, आई एम कमिंग डाउन। तो तेरे बिन के बारे में आप लोगों ने शो देखा है, अबाउट द कैरेक्टर्स, अबाउट द सीन्स, एनीथिंग दैट यू वुड लाइक टू आस्क रिगार्डिंग द शो, तो आई शैल बी देयर। इजाजत? यस, लेट्स हैव सम फन। चलिए, तो आई एम कमिंग ओवर हियर दिस वे, सो लेट मी सी हु इज देयर, हु वुड लाइक टू आस्क देम ए क्वेश्चन। यस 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 यस, आपका नाम? इरम। कैन यू स्टैंड अप प्लीज? इरम। इरम, तो आपने तेरे बिन देखा है? जी, मैंने देखा है। और आपको उस शो में क्या पसंद है? The chemistry, the storyline, सब कुछ। Okay, तो आप क्या पूछना चाहेंगी? मैं पूछना चाहती हूँ कि what was the biggest blooper that you guys had behind the scenes when filming there? What was the biggest what? Blooper. What was the funniest scene behind? I think we had it in every scene. So. In all those intense scenes, there was always a funny retake and कुछ मज़ा। Mostly जो ज़्यादा गुस्से वाले scenes होते थे ना, उसमें मुझे तो बहुत हंसी आती थी। किसी को डांट पड़ रही है, मार पड़ रही है, मैं हंस रही होती थी। So मुझे ही होता था और मेरी वजह से फिर सबका sync थोड़ा सा ख़राब हो जाता था, तो या। Got your answer? चलिए, who else over here? Somebody over here? Yes, ma'am. Okay. No. Yes, आपका नाम? सना। Stand up, please. आप क्या पूछना चाहेंगे? What was your favorite part about filming together? What was your favorite part about filming together? The swimming pool scene, I guess. For me, I don't know about Yumna. Yumna, what was yours? अच्छा, मैंने सारे scenes तब enjoy किए जब on air आए, जब वो एडिट होके म्यूजिक पे लगे,
क्योंकि उस वक्त जब हम कर रहे होते थे तो इतना पता नहीं चलता था. तो सारे सीन्स जो हैं वो हम मैंने तब इन्जॉय किए जब वो ड्रामा बन के म्यूज़िक लग के चले. सो हर सीन मैंने बहुत इन्जॉय किया, स्पेशली जो मीरब और मुर्तसिम के सीन्स थे. सो या He told me to ask you, Wahaj, why was the swimming pool scene your favorite? I'm so sorry. Can you please come again? She wants to know ki aapne kaha swimming pool wala scene why? Kyun? Why? I think because us waqt mera fat percentage acha tha. Chaliye aage badhte hain. Anybody else over here? Yes sir, I'm coming to you. Ji. Ek second. जी सर, आपका नाम? मनजीत सिंह. मनजीत जी, बताइए आप क्या पूछना चाहेंगे इनसे? मैं अमृतसर से आया हूँ, अमृतसर से ब्रॉम्पटन से फिर अपने नाइफियों के लेके आज देखे हैं. मैंने इनका शो देखा था. मैं पूछना तो यही चाहता हूँ कि जिस तरह मुर्तसम से मीरब का रहा है, तेरे बिन मन में ऐसा है मोहब्बत, प्यार? प्यार तो रहा ही नहीं. ऐसा ही वतीरा रहेगा फिर कि इस बार सही होगा, कुछ चेंज आएगी इसमें? आप बताएं क्या चेंज लाएं. अच्छा रहे आपसे अच्छा होना चाहिए कंडक्टिंग का. सिर्फ प्यार हो कि थोड़ी थोड़ी लड़ाई भी हो? थोड़ी थोड़ी हो जाए, पर इतनी नहीं जितनी. परसेंटेज बता दें कितने परसेंट लड़ाई और कितने परसेंट दोस्ती रहे. 50-50 कर लेना. 50-50 में मजा नहीं आएगा आपको. चलो फिर और बदल ले, 70-30 कर लेते हैं. 70-30 कर. एक्चुअली दिस इज द गुड टॉपिक. थैंक यू सर, आपने बहुत अच्छी बात बताई है कि आप लोग, मैं ये थोड़ा भी पूछना चाहूंगा कि आप लोग क्या चाहते हैं आगे, और थोड़ी और मोहब्बत हो कि और झगड़े हो, वो जो तकरार थी, व्हाट वुड यू? जी, आपका नाम? बोलिए. इतना सताए उन मूवी में मियां को अपने, शी हैव टू से सॉरी. मैम, आप लोगों ने सुना? आप बताइए. ये कह रही है आंटी ने कहा है बहुत सताया अपने मियां को. जी, और आपको सॉरी बोलना चाहिए. बिल्कुल, बहुत सताया. तो आप चाहती हैं कि अभी सॉरी बोले? शुड बी, शी शुड. अभी के शो में? हाँ, तो क्या हुआ? तो ये कह रही है आपने अपने मियां को इतना सताया तो आपको सॉरी बोलना चाहिए. बिल्कुल सही बात है. सारी वाइफ्स अपने मियां को बिल्कुल नहीं सताती हैं, और सिर्फ मीरब ने सताया है, तो इसलिए मीरब को सॉरी बोलना चाहिए. तो वो बच्ची से शादी करना था. क्या आंटी क्या कह रही है? वो दूसरी बच्ची से शादी करना चाहिए. नहीं, मुझे आई एम सो सॉरी, समझ नहीं आया क्या बोला आंटी? दूसरी बच्ची से शादी करना चाहिए था, हया से शादी करना चाहिए था. आंटी, फिर तो मुझे सिर्फ आपके पास रहना पड़ेगा. और कहीं नहीं रह सकूंगा और कुछ नहीं कर सकूंगा. या तो पूरी कहानी चेंज हो रही है. वेल, चलिए लेट्स मूव अलोंग. यस, यू हैव अ क्वेश्चन ओवर हियर. यस, कैन वी, आपका नाम? नायला अंसारी. और मैं हमना से पूछना चाहूंगी कि हमना, इस बार आप चाहती हैं कि जब तेरे बिन का दूसरा वाला जो पार्ट बन रहा है उसमें आप इनको फेंके स्विमिंग पूल में? कि जो दूसरा वाला पार्ट आएगा, क्या आप चाहती है कि आप इन्हें स्विमिंग पूल में फेंकें? असल में जब हमारी मीटिंग हो रही थी तो मैंने अपने प्रोड्यूसर से कहा कि आपने मेरा ऐसा कैरेक्टर क्यों लिखा था. तो उन्होंने बोला कि अब हम पार्ट टू में सब ऑपोजिट बनाएंगे, वो सब चीज़ें आप वो करोगी. तो मैंने कहा चलें. तो ये आइडिया ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं. यस, वी लव हिम अ लॉट, सो वी डोंट वांट दैट टू. चलिए, ये भी सही है. चलिए, वी हैव सम मोर, कैन वी हैव? आई थिंक उस तरफ से कुछ सवाल है, मैं अभी वहीं आ रहा हूँ. रास्ता कहाँ है? एक सेकेंड, लेट मी जस्ट फाइंड माई वे अराउंड द टेबल्स एंड चेयर्स ओवर हियर. एक्सक्यूज मी, आ जाइए यहाँ पे. किसी ने हाथ उठाया था? ओके, ओवर हियर. चलिए, वी हैव सम मोर 4-5 क्वेश्चंस आई विल टेक. जी, हाँ, वी हैव अ जेंटलमैन. आ जाइए सर, आपका नाम? सलामकुम नासिर भाई, आप दानी वकर के बेटे हैं, फर्स्ट टाइम मिलने का मौका मिला, बहुत बहुत शुक्रिया. एक तेरे बिन के अंदर मुर्तसिम का किरदार काफ़ी अच्छा लगा मुझे, जो आप इतने गुस्से के तेज़ हैं आप, लेकिन मीरा दिल ही दिल में चाहती है मुर्तसिम को, लेकिन इजहार नहीं करती है.
बहुत चाहती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगा वो। दिले दिल में तो चाहती है इजहार करना नहीं चाहती, लास्ट मिनट तक वैसे ही रही जब वो बहुत इंटरेस्टिंग दिखा हुआ आप लोग, आप दोनों का। थैंक यू सो मच। और आपने बिल्कुल सही जज किया है, लेकिन आपका गुस्सा तो मैं बहुत अच्छा लगा। मैं बहुत सारे इंडिया के अमिताभ के मूवी सवारा देखता हूँ मैं, लेकिन आपका गुस्सा एक अलग टाइप का देखा मैं, बहुत फिदा हो गया आपके गुस्से पे मैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। यस यस, यू हैव अ क्वेश्चन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माय नेम इज ज़ैनब। आई केम फ्रॉम सेंट लुइस मिज़ोरी टू कम सी यू बोथ, बिग फैन ऑफ बोथ ऑफ योर वर्क। थैंक यू। माय क्वेश्चन टू बोथ ऑफ यू इज, व्हाट इज योर फेवरेट रोल दैट यू बोथ हैव परफॉर्म्ड? वहाज, आई लव मुर्तज़ा खान, बट आई थिंक यू वर फिनोमिनल एज रूमी इन जो पिक्चर गए। Absolutely. I am really fond of that character Rumi, which I've played in Jo Bichhad Gaye, and I also like Murtasim. I mean, both of them. Yeah. Likewise. And you, I just love Mahajabeen. I played for Pyar Ke Sadke, so yeah, it's my forever favorite. That's a great one too. Thank you. I hope you have your answers, and I'm coming to you, sir. Yes, we have one more gentleman over here. Assalamu alaikum, Wahaj. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. So my daughter, she loves you. Hello, sweetie. This is Sarah. Uto. Abhi bhi betab ho rahi hai. Wo keh rahi hai ki mujhe Murtasim ke paas jana hai. Murtasim. Main khud aa jaunga. One more question. I think do aur. Acha, I'll come there aage. Yahan pe anybody? You have a question? Okay. Hi, Wahaj. This is Ruhi. I flew alone from Vancouver just to see you. Thank you so much. And I love your show, and I love you. So sweet. Thank you so much. Vancouver se aap aayi hain akeli? Oh my god, that is so sweet. So much love. See, Wahaj, so much love. We have another very quick question over here. Chaliye jaldi se aapke paas. Assalamu alaikum. My name is Amreen Zubairi, and I love both of you so much. You guys acted phenomenal. I would stay up late at night watching the drama. वहाज अली, जमुना जी, वेलकम टू शिकागो। दिस इज़ अ स्मॉल गेस्चर फ्रॉम द शिकागो क्राउड, शिकागो फैंस, फॉर द आउटस्टैंडिंग सक्सेस ऑफ तेरे बिन। आई वांट टू प्रेजेंट द अवार्ड टू बोथ ऑफ यू फ्रॉम अवर प्रोमिनेंट फिगर्स ऑफ शिकागो, फराबारी, शफकत खान, वंदना वाले, तारिक, सईद अली एंड मी।
can we have a photo op, please? Can we have a photo op for the photograph, please? Thank you. This award is also from all their lovely fans, so let's make some noise for Vahaj and Yumna. We would like to also take this time to thank our local sponsors, Jai Ho Jai, who is outside. Zach, 1 minute, please. Thank you so much. We will be having more interactions and thoda aur kuch sawal jawab hoga aur kuch jaise aap logon ne request ki hai kuch cheeze, wo bhi sari cheeze. Thank you, sir. Thank you so much. And I request both of you all to please take a seat for some time. Ji, nahi abhi to thoda aur masti hogi, thoda aur khel hoga aap logon ke sath. So I would like request to have you. Chaliye, let's have Yumna and Vahaj back on stage. Can we have them? Aap logon ke liye bhi kuch hai. I चलिए शुरू करते हैं. लेट्स वेरी क्विकली गेट ऑन विद इट. आई हैव प्रिपेयर्ड सम मोर क्वेश्चंस. तो मैं आप लोगों से ये जानना चाहूंगा, आपके कैरेक्टर्स के बारे में, आपके शो के बारे में तो बात हो चुकी है, बट एक और सवाल जो मैं पूछना चाहूंगा कि अभी तक आपने इतने सारे किरदार किए हैं, सो मेनी कैरेक्टर्स यू हैव डन, व्हाट इज दैट वन कैरेक्टर, वन रोल दैट यू आर लुकिंग फॉरवर्ड टू के फ्यूचर में करने के लिए, के ऐसा रोल मिल जाए, ऐसा कैरेक्टर मिल जाए तो मजा आ जाए? आई थिंक मैं कभी भी प्लान नहीं करता और मेरी कोई ऐसी विश लिस्ट भी नहीं है. मैं कोशिश करता हूँ कि अपना 200% जो भी कैरेक्टर होता है उसमें पुट इन करूँ, और कोई ऐसी स्पेशल कोई खास विश नहीं है. और आप? मेरी ऑब्जर्वेशन खासी स्ट्रॉन्ग है, तो मैं अपने इर्द गिर्द में बहुत से ऐसे किरदार देखती हूँ जो मैं चाहती हूँ कि मैं परफॉर्म करूँ, अदर देन अ वेरी टिपिकल हीरोइन. सो बस इस तरह के बहुत से कैरेक्टर्स मुझे नज़र आते रहते हैं मेरी आम जिंदगी में, तो यस. ओके, एक और चीज़ मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा. आजकल सुपर हीरोज का ज़माना है, हम सारे सुपर हीरोज के फैंस हैं. अगर आप में कोई एक सुपर पावर होता तो वो क्या होता? टेलीपोर्टेशन. आई हेट टू ट्रैवल, आई जस्ट डोंट लाइक ट्रैवलिंग. मेरा दिल करता है कि मैं बस वहाँ जगह ट्रैवल नहीं करते तो शिकागो कैसे आते? ये तो इन लोगों की मोहब्बत की वजह से आ गया मैं, वरना कभी भी ना आता. मेरे पास आई विश कि वो सुपर पावर होती कि मैं ऐसे सोचता और जहाँ सोचता वहाँ फौरन अपेयर हो जाता. ओके, इंस्टेंटली यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ. तो ये सुपर पावर टेलीपोर्टेशन जिसे कहते हैं कि यहाँ से वहाँ और वहाँ से यहाँ. और आप इसको सुपर पावर तो नहीं कहेंगे, लेकिन आजकल के ज़माने में सुपर पावर कहलानी चाहिए कि मैं सोशल मीडिया और इस सारे कियोस से दूर हो जाती. आजकल हम नहीं रह पाते, तो उसके लिए सुपर पावर होना पड़ेगा कि सोशल मीडिया से थोड़ा अवे हो जाऊं, अपनी लाइफ थोड़ी सी सुकून से हो जाए, सेटल हल्की आराम आराम से. तो सोशल मीडिया से क्या यू डोंट लाइक बीइंग ऑन सोशल मीडिया या सोशल मीडिया? नो, टू मच शेयरिंग, टू मच इंफॉर्मेशन, इट्स टू मच ऑफ एवरीथिंग. सो या प्रोज एंड कॉन्स तो होते हैं. टू मच पिक्चर्स. नहीं नहीं, वो तो नहीं, पर फोटो तो बनता है और वो भी होगा. तो एक और चीज मैं जानना चाहूंगा, अब हम एक्टिंग करते हैं तो बहुत सारा मेकअप होता है, हेयर एंड कॉस्ट्यूम एंड एवरीथिंग, तो रियल लाइफ में क्या पसंद करते हैं आप, के मेकअप में रहना, बन ठन के रहना, या नॉर्मल कैजुअल नेचुरल? मेकअप में देखें लगती है एफर्ट, जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है. तो मैं बिल्कुल भी, आई जस्ट डोंट लाइक इट, ना ऑफ स्क्रीन ना ऑन स्क्रीन.
मेरे लिए तो मुझे बगैर मेकअप के मेरा चेहरा बहुत पसंद है और मेकअप मैं करती हूँ ताकि थोड़ी सी हीरोइन लगूँ. सो या आई डू दैट फॉर एवरीबडी जो मुझे देखते हैं, लेकिन मुझे अपना आप बिना मेकअप के पसंद है. थैंक यू. थैंक यू. एक और चीज़ मैं पूछना चाहूँगा, अगर आप एक आइलैंड पे अकेले वीराने आइलैंड पे अगर आप फंस जाए, अटक जाए और हम आ जाएंगे, मैं आपको बोट भेज दूंगा और खुद आऊंगा लेने. तो अगर आप एक सुनसान वीरान आइलैंड पे अटक जाएं और खाने के लिए सिर्फ एक ही चीज है, जस्ट वन आइटम टू ईट एवरी डे, ब्रेकफास्ट लंच और डिनर में एक ही चीज अगर खाना है, तो वो कौन सी चीज होगी जो आप रोज खाना चाहोगे? आई लाइक फिश, इजीली मिल भी जाएगी. फिश और आइलैंड पे तो आसानी से मछली मिल भी जाएगी. एग्स, बॉइल्ड एग्स, फ्राइड एग, ऑमलेट, एग्स. किसके? किसके एग्स? अरे बाहर सवाल सवाल नासिर साहब कर रहे हैं, आप नहीं करेंगे सवाल. करेक्ट. ये सही जवाब था कि सवाल मेरा है. तो एग्स, यू वुड लाइक टू ईट एग्स, एनी काइंड ऑफ, ये विश है इनकी, ये विश है. अब आपके शो में एक डायलॉग था, मैं पूरा तो नहीं कहूंगा बिकॉज वो आप लोगों का डायलॉग है, आप लोगों पे बनता है कि नहीं? तो मैं ये जानना चाहूंगा, एक डायलॉग था कि अपनी मनमानी अपनी जिद. मैं इस डायलॉग को यहीं पर रोकूंगा और मैं ये पूछूंगा कि अपनी मनमानी अपनी जिद, आप दोनों में से ज्यादा जिद्दी कौन है आउट ऑफ द टू ऑफ यू? आप बताओ. आप बता दें. साथ ही आए हैं आप, बता. नहीं नहीं, कुछ तो पहले आप बताओ. तो जवाब ऑडियंस ने दे दिया, आप दे, दे दो जवाब, बताओ क्या. असल में देखे ना. हाँ नहीं, ड्रामे में नहीं, मैं रियल लाइफ में पूछ रहा हूँ. मैं ड्रामे की बात नहीं कर रहा हूँ, रियल लाइफ में जिद्दी कौन है, आप दोनों में से जिद्दी कौन है, ज्यादा जिद्दी कौन है? नहीं नहीं, इनका एक सेकेंड, इनका जवाब है. वी वॉन्ट टू हियर इट फ्रॉम देम, वी वॉन्ट टू हियर इट फ्रॉम देम. चलिए बताइए कौन. बहाज. मीरब एंड बहाज, दैट्स एक्चुअली ट्रू. मीरब एंड यमुना. मीरब एंड बहाज. आई थिंक मैं जाता हूं बिकॉज ये सुबह तक चलता रहेगा. सो इन्होंने सही कहा एंड आपने भी सही कहा कि दोनों, एंड दे वर राइट. सो आप लोगों के लिए जोरदार तालियां. एक सेकंड, अब ये बात निकली है तो मुझे ना चीजें इम्प्रॉम्प्टू, थोड़ी सी अनस्क्रिप्टेड, उसमें थोड़ा सा मजा आता है बिकॉज चीज कहां से कहां जाती है और कहां पहुंचेगी हमें नहीं पता होता, एंड लाइव स्टेज का यही मजा होता है. तो मैं चाहूंगा कि अब जिद की बात निकली है तो अगर मुर्तसिम मीरब से आखिरी बार कुछ कहता तो वो क्या कहता, और अगर मीरब मुर्तसिम से कुछ आखिरी बार कहती तो वो क्या कहती? I'm sure मीरब को जिद ही कर रही होती. लेकिन तो बट मैं इसमें एक और चीज ऐड करूंगा कि जरूरी नहीं है कि आपके शो का कोई डायलॉग हो, वो कुछ भी अगर आपके दिल से, आपके मन से, आपके ख्याल में कुछ भी अगर आए तो यू कैन टेक योर टाइम. यानी मेरा अगर कुछ मुर्तसिम को कहना चाहे. हाँ, आखिरी बार, लास्ट टाइम अगर कुछ कहेगी तो कह दूं फिर. कह दूं. बट कह दूं. ऐसे बैठ के नहीं, बैठ के नहीं, थोड़ा फील के साथ, थोड़ा परफॉर्मेंस के साथ, ऐसे नहीं, थोड़ा सा यहां पे आके, थोड़ा सा प्लीज. देखो एक्टर जो होता है ना, जब तक ऑडियंस की ताली नहीं आएगी कुछ करेंगे नहीं. हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़े गुफ्तगु क्या है. रगों में दौड़ते फिरने के हम नहीं कायल,
जब आंख से ही ना टपका तो ये लहू क्या है। वाह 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 वाह, कितना लहू टपकाना पड़ेगा। एनीवे जवाब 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 जवाब, इसका जवाब चाहिए कि नहीं? जवाब जवाब विद मी जवाब। तेरी मुश्किल ना बढ़ाऊंगा, चला जाऊंगा। अश्क आंखों में छुपाऊंगा, चला जाऊंगा। अपनी दहलीज पे कुछ देर पड़ा रहने दे, अपनी दहलीज पर कुछ देर पड़ा रहने दे, जैसे ही होश में आऊंगा चला जाऊंगा। हाय हाय हाय, बट वी डोंट वॉन्ट देम टू गो। यस और नो शिकागो? नहीं नहीं, कहीं नहीं जाने देंगे, कहीं नहीं जाने देंगे, यहीं पे रहिए जी, तुसी ना जाओ। नहीं नहीं, यहीं पर है। लेकिन तुसी ना जाओ और असी उत्थे अभी आ जाएंगे, ओके? तो हमने आप लोगों के लिए कुछ अच्छा सा कुछ सोच के रखा है। वी हैव सम मोमेंटोज दैट दे विल ऑटोग्राफ एंड गिव यू, बट उसके लिए आप लोगों को थोड़ा कुछ करना पड़ेगा। तैयार हैं? इजाजत है? शैल आई टेक योर लीव? या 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 जी, एब्सोल्यूट। एंड गो डाउन एंड लेट्स सी, वी हैव नहीं, मेन चीज तो मैं भूल ही गया कि हम देंगे क्या। पहले बताते हैं कि देंगे क्या। आपको भी नहीं पता? रियली? आपको भी नहीं पता, और मुझे भी अभी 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 पता चला है। आपने शो देखा है, तो मैं ये पूछना चाहूंगा कि शो में मुर्तसिब साहब का जो कैरेक्टर था वो कुछ करता था, कुछ एक स्टाइल थी? सुनाई नहीं दिया क्या? मुझे सिर्फ और क्या थी? शॉल, दैट लिटिल चाइल्ड ओवर देयर। यस, थैंक यू बेटा। शॉल, यस, सी सी बिहाइंड। Yes, the shawl. So we have a shawl. We have shawls to give over here. So Zach, yes, Kashif bhai. So we shall hand over the shawl, and we shall have Vahaj Urf Murtasim autograph that shawl. Do we have a marker pen to sign the shawl? All right, we're gonna autograph these and make them personalized. And we have a few people that we would like to call up. First, I would like to call up Shafkat Ji, please. We would like to give you the shawl. Please make a round of applause for Shafkat Ji. Contribution.
words. Thank you so much. हमारे जेंट्स भाइयों का क्या होगा, शॉल तो इन्होंने घुमा के लगाई थी, तो हम चाहते हैं आप सर आ जाइए, आप आ जाइए, एनीबडी एल्स आप आ जाइए, आप आ जाइए, 1 2 3 ओनली द आप 1 2 3 4 5 बस वी आर डन, 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 आप लोग प्लीज यहां कोने पे आ जाइए। अब हम जो ये तीसरी शॉल है इसका खेल ये है कि अगर आप लोगों को याद होगा शो में जो एक स्टाइल थी मुर्तसिम की शॉल ओढ़ने की, अब ये वो स्टाइल करके बताएंगे। हाय, कैन वी हैव दिस साइड ओवर हियर, हाय कैन वी हैव यू दिस साइड प्लीज, संभाल के बेटा, संभाल के स्लोली स्लोली, सो चलिए आ जाइए। सो जो स्टाइल थी शॉल ओढ़ने की आप लोग बारी बारी करेंगे और हम यहां से वॉइस मीटर से चेक करेंगे कि किसका स्टाइल सबसे अच्छा था एंड ही विल गेट दैट शॉल। सो चलिए आप आइए, आई वुड लाइक टू गो विद यू फर्स्ट, ये लीजिए शॉल। आप शॉल ओढ़ लीजिए एंड वी वॉन्ट द म्यूजिक ऑल्सो, मैं जब बोलूंगा music. अब मान लीजिए कि आप मुर्तसिम हो, आप एक्टर हो, मैं डायरेक्टर हूँ, नहीं नहीं सर आप हो जाएंगे, आप हो जाएंगे। आपका नाम? सैयद। सैयद भाई एक सेकेंड, सारा कमाल शॉल का है, ट्रस्ट मी, वील हैव द म्यूजिक और आपको ऐसे, एक सेकेंड ना, आपको ऐसे चलना है स्टाइल से करके, ओके okay? हाँ, वी कैन यू हैव द टाइटल म्यूजिक ऑफ द, ये देखिए ये आपके लिए चल भी गया, सो ऑल द पीपल प्लीज, नहीं रिहर्सल नहीं होगी, सीधा टेक होगा, ऐसे नहीं चेक नहीं करना, सिर्फ कैश करना, नो चेक ओनली कैश, यस कैन वी हैव द टाइटल म्यूजिक, वन सेकेंड, कैन वी हैव द टाइटल म्यूजिक, हाँ गुस्से के साथ, आप मिसिज हैं, जैसे मैंने कहा था ये सारी चीज अनप्लान है और अनप्लान में ये सारी चीजें होती रही, तो उसी का मजा है, दैट इज द ब्यूटी ऑफ द लाइव शो। चलिए कैन वी हैव द म्यूजिक, तो मैं आपको बोलूंगा 1 2 3 और आपको स्टाइल से करना है और रिस्पॉन्स देखते हैं, रेडी, कैन वी हैव द म्यूजिक प्लीज, रेडी,
प्लेस। नहीं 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 नहीं, जस्ट बिकॉज इज द ओनर ऑफ द प्लेस ताली नहीं बजनी चाहिए। दिस इज अबाउट मुर्तसिम की शॉल ओढ़ने की स्टाइल। यस यस, वी हैव टू मेक श्योर डू इट राइट। नथिंग स्पेशल। चलिए, अभी तक दोनों में से तहसीन भाई, लीजिए शॉल। चलिए आ जाइए, वी हैव अ थर्ड कंटेस्टेंट एंड अभी तक, चलिए रेडी, तैयार है आप सर? तैयार है? तैयार है? आपका नाम? मुबीन। मुबीन भाई, ये लीजिए शॉल। ओके, ही हैज टू गेट रेडी। या ओहो हो, इसी में थोड़ी सी स्टाइल थी। चलिए, आर यू रेडी सर? निकल लेता हूं। यहां पे आ जाइए, तो हम दो में से, आई थिंक दीज टू हैड द लाउडेस्ट क्लैप्स, तो अभी आप लोगों को डिसाइड करना है कि इन दो में से कौन है जो इस शॉल का हकदार है। नहीं नहीं, वो तो है ही, वो तो है ही, बट आउट ऑफ दीज टू ये जो शॉल है ये किसे मिलनी चाहिए? इन्हें या फिर इन्हें? सैयद भाई, आई थिंक, बट आपने कहा था कि आपका फोटो नहीं हुआ, तो आपका फोटो हो सकता है, वन फोटो। इन्होंने कहा सबका फोटो, क्या मेरा फोटो नहीं हुआ? चलिए वो कर लेंगे आपके लिए। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सो मच। लेकिन विनिंग प्राइज देने के पहले
We would like to see the original. We would love to see the original. Sir, आपकी अमानत. चलिए. So, is everyone ready? Chicago! करेंगे मीरब की बात. तो इसके लिए मैं कुछ लिखकर लेकर आया हूं और मैं आऊंगा नीचे. वी हैव सम मोमेंटोज टू गिव फ्रॉम यमुना साइड, मतलब कि मीरब की तरफ से. तो मैं चाहूंगा कि इनका जो एक अच्छा खासा फेमस डायलॉग है, आप ऑडियंस में से कौन अच्छे से वो डायलॉग बोलेगी एंड देन वी विल डिसाइड दैट हु विल विन. एंड अगेन आई विल गो अराउंड एंड ask the ladies over here. So are you ready? चलिए मैं आया आपकी तरफ. तो सबसे पहले कौन, who will say the dialogue? Who are the people? Can I have a raise of hands? Yes, you come over here. Yes, you. और आप भी आ जाइए. Who else is there? Who will say the dialogue? Can we have quickly three? Yes, आ जाइए जल्दी, very quickly. Very quickly. Can you just wait over here? Who else is over here? Yes, we'll do that in a bit. We'll do that in a bit. Who else is there? Yes, you are there. And one more. Come. Aap dialogue bolengi? Aa jaiye, chaliye. We have like only 3-4 people over here to say the dialogues. Main aapko dialogue bol dunga. Aap padh ke bhi bol sakti hain. Aa jaiye, jaldi se aa jaiye. Chaliye. The dialogue is, suno Murtasim. तुम जो इतना तैयार क्या हासिल कर. Assalamualaikum again, and I'm here from Canada only for you guys. So good to see you here. And I'm from Canada. सुनो मुर्तसिम, ये जो तुम इतना तैयार होके निकले थे ना, मुझे पता था कोई लड़की है. थैंक यू. मुझे लगा कि द डायलॉग इज, सुनो मुर्तसिम, तुम जो इतना तैयार होके निकल रहे थे, मुझे लगा कि कोई लड़की है. शायद कोई लड़की है. सुनो मुर्तसिम, तुम जो इतने तैयार होके जा रहे हो, मुझे लगता है कि कोई लड़की है. मेरा माइक लेके आप कहाँ जा रही हो? चलिए. सो आई थिंक ऑफ यू वांट टू से इट, कैन यू से इट? ओके कम. सुनो मुर्तसिम, तुम जो इतना तैयार होके निकल रहे थे मुझे लगा कोई लड़की है. आए, so sweet. एक सेकेंड. Can we have another cup? I think ये तो बनता है. She deserves it. Can we have one cup, please? Yes. Here. Can we have you sign that, please? आ जाइए बेटा. Come over here. You can tell her your name and she'll sign the cup for you. Center, hold the cup.
थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच बेटा, बी केयरफुल, थैंक यू सो मच। Zach, yeah, you were saying something. So we also did have a competition, bit of a raffle. So Naima, you are the winner of the mug. I'd like to call you on stage. Naima, aajaiye, congrats. इतना तैयार होकर निकल रहे हो, मुझे लगा कोई लड़की है। हाय हाय, मैं तैयार नहीं हो सकता क्या? मैं बिल्कुल तैयार हो सकता हूँ, because I'm young and good looking। और आप भी सब तैयार हो जाइए, because we have come to the closing of our up close and personal, and there are some more things for you। नहीं नहीं, अभी तक खत्म नहीं हुआ, अभी तो और भी चीजें होंगी। तो थैंक यू सो मच वाहज, thank you so much Yumna, and thank you so much Chicago for being this lovely, fantastic and such a sporting audience. Bada maza aaya hame. Usually jo shows hote hain, jo events hote hain, uski jo jaan hoti hai wo audience hoti hai, aapka reaction hota hai, aur wo itna behtareen raha. To aap sab ke liye I would like to clap. Sure, I think we are meeting after the show. So Zegham, please, the stage is all yours. क्या ऐसा शो आपने कभी देखा पहले? Can you show both Bahaj and Yumna some Chicago love, please? Wasn't this an experience of a lifetime? This was the first time in history we've had Pakistani drama actors come on a tour, which is showing progression for Pakistani television. So please make some noise and show them some Chicago love. This could not have happened without one specific individual, Kashif Khan of Kashif Khan Events. Honestly, when it comes to putting a show together, it's all about an effective leader. Thank you, Kashif Bhai. I would also say we could not have done this without our incredible national promoters, and they are here. So please, I would like to invite on stage Nasir Siddiqui of Hiba Entertainment, as well as Plastic People Production. We could not have done it without you. Z, Tina, if you can please join us on stage. Our national promoters are here with us. Thank you so much.
Thank you to our sponsors. Once again, Jai Ho Jai, V Chili, Kulfi Shulfi, 21 Production, everybody. Yes. Thank you, Kashiji. And again, this entire show was curated, conceptualized, specifically for you by none other than Nazim Khan, who happens to be the older brother of Mr. Nasser Khan, also the son of Mr. Johnny Walker. So please show him some love. Bringing such a unique concept specifically for you. And before we leave you guys, I would like the artist to say some parting words, your experience. Again, thank you so much for coming. We are so very fortunate, but would you like to say any parting words? Kuch aakhri baatein? I just want to say this, ke is pyar aur is mohabbat mein kabhi bhi kami nahi aani chahiye. That's it. वेलकम से लेकर इख्तिताम तक बहुत ही मज़ा आया एंड फॉर मी इट फेल्ट लाइक अ फैमिली कि सब ने इन्जॉय किया और हमने भी उतना ही इन्जॉय किया. थैंक यू शिकागो एंड थैंक यू सो मच काशिफ इवेंट्स फॉर अरेंजिंग सच ग्रेट इवेंट हिबा एंटरटेनमेंट एंड प्लास्टिक पीपल प्रोडक्शन. थैंक यू गाइस. थैंक यू सो मच. काशिफ भाई ने ज़बरदस्त काम किया है हम दोनों को यहाँ बुला के. थैंक यू सो मच.